काफ़ी लोगों ने ये एक्सपीरियंस किया होगा कि जैसे ही वो अपना घुटना मोड़ते हैं या फिर सीधा करते हैं तो उसमें क्रैकलिंग और पॉपिंग साउंड आती है। मतलब कुछ कटकट जैसी आवाज़ आती है। मेडिकल लैंग्वेज में इसे नी क्रेपिटस कहते हैं। इस क्रेपिटस सेंसेशन को फील करने के लिए आप अपने घुटने पर हाथ रखकर फिर पैर को सीधा करके और मोड़ करके फील कर सकते हैं। अगर ऐसी साउंड नीज़ में कभी-कभी आती है तो इसे नॉर्मल माना जा सकता है। इसमें कोई चिंता करने की बात नहीं होती है। लेकिन अगर आवाज़ अक्सर आती है और आवाज़ के साथ दर्द भी होता है तो इसका मतलब घुटने में आर्थराइटिस यानी गठिया की दिक्कत हो सकती है। अगर घुटने में कट-कट की आवाज़ का आना गठिया के कारण से है तो इसके साथ कुछ और भी लक्षण देखे जाते हैं, जैसे घुटना मोड़ने और सीधा करने में दर्द होना, घुटने में अकड़न रहना और ये अकड़न स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज से ठीक हो जाना। अगला है घुटने में अंदर की तरफ एक पॉइंट पर दबाने पर दर्द होना और साथ में कभी-कभी घुटने में सूजन भी रहना। अगर आपको आवाज़ के साथ ये सब लक्षण भी हैं तो ऐसे में आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए ताकि कंडीशन को डायग्नोस करके सही समय पर इलाज शुरू किया जा सके। ऑस्टियोआर्थराइटिस से रिलेटेड ऑलरेडी मैं 2 वीडियोस बना चुकी हूँ जिसमें इस कंडीशन को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है और साथ में सेल्फ केयर टिप्स और होम एक्सरसाइजेस के बारे में भी बताया गया है। इन दोनों वीडियोस को आप मेरे इस चैनल पर देख सकते हैं। थैंक यू।